अगर आपके घुटने से आवाज़ आ रही है, टक-टक की आवाज़ आ रही है, जब भी आप चलते हो, बैठकर उठते हो या उठकर बैठते हो, तो आपके घुटने से आवाज़ आ रही है। ये आवाज़ आज आपको हार्मलेस लग रही है, बट ये आवाज़ 30s में चालू होती है और अगर आप इस पे ध्यान नहीं देते हो, तो बाय द टाइम यू रीच 40 आवाज़ के साथ-साथ पेन भी शुरू होगा एंड अगर आपको उसको फिर भी इग्नोर करेंगे, तो बाय द टाइम यू रीच 50 इसके साथ आपको फंक्शनल अफेक्शन भी होगा, यानी चलने में दिक्कत होगी, सीढ़ी चढ़ने में दिक्कत होगी, क्रॉस लेग सिटिंग बैठने में पेन होगी। तो इसका सबसे मेजर रीज़न है अगर आपके क्वाड्रिसेप वीक है, तो आपका ये इश्यू स्टार्ट होगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है क्वाड्रिसेप को स्ट्रेंथनिंग करना है। 90% आपका जो नी का स्ट्रेस है वो क्वाड्रिसेप मसल्स ही लेते हैं। तो आप अगर क्वाड्रिसेप मसल को स्ट्रॉन्ग करेंगे तो आपका नी पेन एंड क्रेपिटाइज जो आवाज़ आती है वो भी कम हो जाएगा। उसको कम करने के लिए आज मैं आपको 3 एक्सरसाइज बताने वाला हूँ। ये एक्सरसाइज आप लोग करेंगे तो आपका नी का जो आवाज़ है और पेन है वो कम हो जाएगा। स्टे हेल्दी, टेक केयर।